बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिल सके। आज का बेहतरीन टोटका, खराटों का मुजर्रब तरीन इलाज। खराटे वाले ख़ुद तो मज़े से सोते हैं लेकिन औरों को ज़िंदगी में लाजमी खलल डालते हैं, तो आप उसके लिए अज्जा नोट फरमा लें। इसके लिए आपको सत पुदीना चाहिए 10 ग्राम, सत जवाइन 10 ग्राम और सत काफूर आपने लेनी है 10 ग्राम। इसके अलावा आपको एक कांच की बोतल की ज़रूरत होगी। आपने इन तीनों अज्जा को हल्का सा कूट कर शीशी में डालकर धूप में रख लेना है। ये महलूल की शक्ल में तैयार हो जाएगा। असल में ये अमृत धारा है जो खराटों के लिए मुजर्रब तरीन और बहुत ही बेहतरीन टोटका है। इसके अलावा होम्योपैथिक मेडिसन ओपीएम 200। खराटों से बचने के लिए आपने सबसे पहले तो ये करना है कि उसके लिए कोई तदाबीर नोट फरमा लें। आपने सोते वक्त चित नहीं लेटना, बल्कि आपने ये करना है कि दाएं करवट लेटना है, नाक की सफाई रखनी है। इसके अलावा अगर नाक बंद है तो आप इसके लिए भाप भी ले सकते हैं। और सोते वक्त मुनासिब साइज़ का आपने तकिया रखना है ताकि सांस लेने में आसानी रहे और आप खराटों से महफूज रहें। तो आपने सोते वक्त अमृत धारा के 2 कतरे उंगली पर लगाकर आपने दोनों नथनों में हल्के हल्के लगा लेने हैं। इंशाअल्लाह इससे आपको पुरस्कून नींद आएगी और खराटे भी नहीं आएंगे। इसके अलावा ओपीएम 200 होम्योपैथिक मेडिसन, आपने इसके 10 कतरे घूंट पानी में दिन में एक बार इस्तेमाल करने हैं। ये भी मुजर्रब तरीन इलाज है, आप इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह आपका हामी व नासिर। अल्लाह हाफिज़।